ये अब हम लोग देखते हैं प्रीफिक्स। वॉट एवर इज लेफ्ट आफ्टर द सेलेक्शन ऑफ पेरेंट चेन इज कॉल्ड एज प्रीफिक्स। इट रिप्रेजेंट बिफोर रूट वर्ड विदाउट लोकेंड इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर। See the classification of prefix. Prefixes are three types. For first, side chain, and the second, prefix of functional group. And the third is substituent. The example for side chain is methyl, ethyl, propyl, butyl, etc. And for prefix of functional group, the example of this hydroxy, aldo, cyano, carbonyl, etc. And for the substituent, the example of this is nitro, nitriso, ether, ether के लिए oxy, and etc. अब हम लोग देखते हैं suffix to किसे कहते हैं। Each functional group has a special code called suffix 2. हमें suffix 2 समझने के लिए हमें priority order of functional group जान लेना चाहिए। तो आइए अब हम लोग priority order देखते हैं। It is priority order table, so the functional group is 12 total. So learn this, it is helpful in the nomenclature. So the priority order is likewise carboxylic acid, sulfonic acid, ester, acid halide, amide, cyanide, isocyanide, aldehyde, ketone, alcohol, thiol alcohol, and amine. So now first see carboxylic acid. The structure of carboxylic acid is like this, and we write it is as COH, and the suffix 2 is oic acid, prefix is carboxy, and suffix 2 is carboxylic acid. Similarly, like sulfonic acid, the structure is SO3H, suffix 2 is sulfonic acid, prefix is sulfo, and it has no suffix 2. And ester, the ester has COOR structure, it has suffix 2 OATE, prefix alkoxycarbonyl, and suffix 2 is carboxylate. The fourth number is acid halide, the structure is COX and the suffix 2 is oxyhalide and prefix is halocarbonyl or haloformyl. The suffix 2 is carbonyl halide. The fifth number is amide, it has CONH2 structure. The suffix 2 is amide, prefix is carbonyl,
and suffix 2 is carboxyamide. And the sixth number is cyanide. It has CN structure. It has suffix 2 nitrile. It has secondary name, that is prefix is cyano, and it has suffix 2 carbonitrile. And the seventh number is isocyanide. It has a structure NC. It has suffix 2 isonitrile. It has prefix isocyano, and it has suffix 2 nothing. And eighth number, aldehyde. It has structure CHO. It has suffix 2 al. It has prefix aldo or formyl, and it has suffix 2 carboaldehyde. Ninth number is ketone. It has structure C double bond O, and it has suffix on. It has prefix oxo or keto, and it has no suffix 2. The 10th number is alcohol. The structure is OH. It has suffix 2 all. It has prefix hydroxy, and it has suffix 2 nothing. Similarly, 11th number is thioalcohol. It has structure SH. It has suffix 2 thiol, prefix mercapto, and it has nothing suffix 2. The 12th number is amine. It has structure NH2, and the suffix is amine, and the prefix is amino, and it has nothing suffix 2. So it is all about the periodic करने में सक्षम हो जाएंगे. तो आइए हम लोग पहले रूल पे चलते हैं. The first rule is we select the parent chain from 1 degree carbon to 1 degree carbon with maximum number of carbon atoms including maximum number of prefixes as far as possible. Sum of locant of prefixes should be minimum, and this rule is only applicable when compound do not have suffix 1 and suffix 2. इस रूल को हम लोग हिंदी में याद करते हैं. जैसे कि मान लिया इस रूल का समराइज फॉर्म है, लंबा रास्ता. हम लोग वो पाथ चूज करेंगे जिसमें लॉन्ग कार्बन चेन आए. दूसरा, जल्दी जल्दी लोग मिले. जल्दी जल्दी लोग मिले से मतलब है हमें ज़्यादा प्रीफिक्स जल्दी मिले. और तीसरा, ज़्यादा ज़्यादा लोग मिले. ज़्यादा ज़्यादा लोग मिले मतलब मोर प्रीफिक्सेस वी गेट, और अच्छे अच्छे लोग मिले. अच्छे अच्छे लोग मिले से मतलब है अच्छे अच्छे लोग मिले से मतलब है हमें अल्फाबेटिकल ऑर्डर में इसे लिखना है. सो इट इज ऑल अबाउट द फर्स्ट रूल. आइए इस रूल पे अब हम लोग एक एग्जांपल देख लेते हैं. इस क्वेश्चन का हमें नॉमेनक्लेचर करना है. तो अकॉर्डिंग टू रूल हमें लंबा रास्ता जाना है, जल्दी जल्दी लोग मिले, ज़्यादा ज़्यादा लोग मिले, अच्छे अच्छे लोग मिले. तो हम सबसे पहले नंबरिंग स्टार्ट करते हैं जिधर से हमें लंबा रास्ता मिलेगा. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8. सो इट इज़
लंबा रास्ता, सो नंबर इट, जल्दी जल्दी लोग मिले, किस तरफ से जाएं तो हमें जल्दी जल्दी लोग मिलेंगे, चाहे हम इधर से जाएं चाहे इधर से जाएं, हमें जल्दी जल्दी लोग मिलेंगे, एक ही बराबर, और ये हमारा प्रीफिक्स हो जाएगा, तो इसमें ज़्यादा ज़्यादा लोग मिले, तो इसको हम लोग नंबरिंग करेंगे 1 डैश से, 2 डैश से और 3 डैश से। तो अब हमें इसको नॉमेनक्लेचर में लिखना है, तो हमारा नॉमेनक्लेचर का फॉर्मेट होता है सबसे पहले प्रीफिक्स, देन रूट वर्ड, देन सफिक्स 1 एंड देन सफिक्स 2। तो इस फॉर्म में हमें लिखना है, तो इस प्रॉब्लम में हमारा प्रीफिक्स है एट नंबर 5 पे, 5 पे 1 डैश, और 2 डैश पे हमारा है मिथिल, एक मिथिल है और एक पे प्रोपिल है, 1 डैश 2 डैश डाई मैथिल एंड इट इज ऑफ 3 कार्बन, सो इट इज प्रोपिल, इट इज प्रीफिक्स दैट इज कनेक्टिंग विथ 5 कार्बन एंड द रूट वर्ड फॉर दिस इज 10, दैट इज डेक एंड इट हैज नो अनसेचुरेशन, सो द सफिक्स इज एन। आइए अब हम लोग दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। इसमें फिर से हमें लंबा रास्ता जाना है, जल्दी जल्दी लोग मिले, ज़्यादा ज़्यादा लोग मिले और अच्छे अच्छे लोग मिले, तो इसमें हम लोग नंबरिंग स्टार्ट करते हैं 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6, सो इट इज़ लॉन्गेस्ट पाथ, सो नंबर दिस, अगेन जल्दी जल्दी लोग मिले, जिस तरफ से जल्दी प्रीफिक्स आएगा 1 2 3, 1 2 3, तो हमारा प्रीफिक्स दोनों पे 3 पे ही आ रहा है, एंड ज़्यादा ज़्यादा लोग मिले, दिस इज मोर, सो और अच्छे अच्छे लोग मिले इन अल्फाबेटिकल फॉर्म। सो फर्स्ट राइट द रूट वर्ड दैट इज हैप एंड नो अनसेचुरेशन, सो एन हैप एन, ज़्यादा लोग मिले दैट इज एट नंबर 3 एंड इट इज प्रीफिक्स, सो एट 3 पोजिशन एथिल इज प्रेजेंट, सो एट पोजिशन 3 एथिल इज प्रेजेंट एंड एट पोजिशन 5 दी मैथिल इज प्रेजेंट, सो 3 एथिल 5 मैथिल हैप 10, सो इट इज नॉमेनक्लेचर फॉर दिस। सो द सेकेंड रूल इज इफ द फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट इन अ कंपाउंड देन नंबरिंग स्टार्टेड फ्रॉम 1 डिग्री कार्बन टू 1 डिग्री कार्बन एज फार एज पॉसिबल, मिनिमम लोकेट इज प्रोवाइडेड टू द फंक्शनल ग्रुप एंड वी राइट दियर सफिक्स टू। इस पे आइए अब हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं। इस प्रॉब्लम का हमें नोमेनक्लेचर करना है, तो हमें सबसे पहले लॉन्गेस्ट चेन डिसाइड करना है, तो हम लोग अगर इधर से चलते हैं तो हमारा इधर से ये प्रीफिक्स छूट जाएगा, ये फंक्शनल ग्रुप, तो हम लोग इधर से चलते हैं 1 2 3 4, सो इट हैज़ रूट वर्ड ब्यूट एंड इट इज हैज़ सफिक्स 1, सो एन एंड एट पोजिशन 2 इट हैज़ ऑल ग्रुप दैट इज ओ एच ग्रुप, इट इज नोटेड फ्रॉम दी प्रियोरिटी ऑर्डर ग्रुप, प्रियोरिटी सी फ्रॉम दी प्रियोरिटी टेबल, सो इट हैज़ ऑल नेम इन सफिक्स 2, सो इट बिकम्स ब्यूटेन टू ऑल। हम लोग और एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये हमारा प्रॉब्लम है, इसमें अगर हम लोग नंबरिंग करते हैं तो 1 2 3 4 5 6 ये हो सकता है 1 डिग्री कार्बन टू 1 डिग्री कार्बन, लेकिन हमारा इसमें ये सी कार्बन जो सी एच ओ है ये छूट जाएगा, तो हम लोग इसमें यहाँ से नंबरिंग स्टार्ट करेंगे 1 2 3 4
5. So it has root word pent and it has no unsaturation, so all pentanol, and at position 2 it has ethyl as prefix, so 2-ethyl pentanol. अब हम लोग और एक और देख लेते हैं एग्जांपल. इस प्रॉब्लम में भी हम लोग नंबरिंग यहाँ से स्टार्ट करेंगे. 1 डिग्री कार्बन 2, 1, 2, 3, 4. सो इट हैज रूट वर्ड ब्यूट एंड दिस इज सी, सो इट बिकम्स, इट हैज सी एन, सो दिस सफिक्स बिकम ब्यूटा नाइट्रिल, एंड एट पोजिशन 2 इट हैज प्रीफिक्स 2-ethyl. नेक्स्ट प्रॉब्लम इज, इस प्रॉब्लम में हमें सबसे पहले लॉन्गेस्ट चेन डिसाइड करना रहता है, जो उस जो इन दोनों को सिमेट्री से डिवाइड करता है. तो चाहे हम इधर से लें चाहे इधर से, हमारा वन ही मैक्सिमम चेन है. सो नेम इट एज मीथेन एंड इट हैज प्रीफिक्स मिथॉक्सी. सी अनदर प्रॉब्लम रिलेटेड टू दिस. इसमें हम लोग नंबरिंग करेंगे तो ये हमारा लॉन्गेस्ट चेन हो जाएगा आफ्टर दिस. सो इट इज इथेन, सो राइट इथेन, एंड इट इज द लेफ्ट इज मिथॉक्सी, सो मिथॉक्सी इथेन. अब हम लोग तीसरे रूल पे चलते हैं. इफ टू सिमिलर फंक्शन ग्रुप विथ 1 डिग्री कार्बन एटम प्रेजेंट इन कंपाउंड द नंबर इज अलोटेड टू द कार्बन ऑफ फंक्शनल ग्रुप एंड वी राइट दियर सफिक्स 2. सो द थर्ड रूल इज, आइए तो इस पे एग्जांपल देखते हैं. इस प्रॉब्लम में हमारे दो सिमिलर फंक्शनल ग्रुप एक ही कंपाउंड में प्रेजेंट हैं. तो अकॉर्डिंग टू रूल हमें नंबरिंग उस फंक्शनल ग्रुप से उस फंक्शनल ग्रुप के बीच में करनी है. तो इसकी नंबरिंग करते हैं 1, 2, 3 एंड दिस इज 4. सो द रूट वर्ड इज ब्यूट एंड ड्यू टू सी एच ओ इट हैज सफिक्स अल, सो ब्यूटेनल. एंड द प्रीफिक्स इज एट पोजिशन 2 एंड एट पोजिशन 3. सो एट पोजिशन 2 इट हैज इथाइल एंड एट पोजिशन 3 इट हैज मिथाइल. सो 2-ethyl 3-methyl ब्यूटेनल. नाउ